हेलो अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरा नाम अफजल खान और मेरे यूट्यूब चैनल हवाई पिजन पर आपका स्वागत है। और आज दोस्तों एक मलवाई कबूतर को मैं आपको शो कराना चाहता हूँ। ये वो कबूतर है दोस्तों, इसकी आंख देख लीजिए, काफ़ी खूबसूरत इसकी आंख है। और ये दोस्तों हम 8 महीने में हमारे हाथ पे आया था। 8 महीने तक ये ऐसी भागा फिरा था। ये कबूतर किसी के भी हाथ नहीं आया था। ये कबूतर बड़ी मुश्किलों में 8 महीने के बाद ये हमारे हाथ आया था कबूतर। और ये कबूतर हमारे पास केज में है और ये बच्चे पाल रहा है कबूतर। और इसके बच्चे बहुत अच्छे उड़ते हैं। दोपहर तक की इनकी उड़ानें होती हैं, 3-4 बजे तक की। मलवाई कबूतर है दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा कबूतर है। ये देख सकते हैं इसकी एक बार और आँख देख लीजिए कबूतर की, बहुत ही अच्छी आँख है इसकी। इस कबूतर को हम उड़ाते नहीं हैं, इसके बच्चे उड़ते हैं। बहुत ही अच्छी उड़ानें करते हैं, सियान होता है इनके बच्चों में। ठीक है दोस्तों, और इसका मैं बच्चा दिखाऊंगा अगली वीडियो में।